आप मुझे अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां जाकर हरबीर सिंह सर्च करें। थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल लर्न इजी विद हरबीर सिंह में। तो दोस्तों, हमने जीके की एक इम्पोर्टेंट सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें आपको 15 इम्पोर्टेंट जीके के क्वेश्चन मिलेंगे जो किसी भी गवर्नमेंट जॉब के लिए इम्पोर्टेंट है। और हाँ, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो मैंने अनअकैडमी पे वहाँ पर 4 इम्पोर्टेंट कोर्स चला रखे हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप मुझे वहाँ से फॉलो कर सकते हैं। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो दोस्तों आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है। इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? हेरोडोटस, या हेरोडोटस इज द फादर ऑफ हिस्ट्री। इसके बाद है, जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं है। मतलब जैन धर्म वाले जो लोग हैं वो ईश्वर को नहीं मानते। इसके बाद है, भारत का सबसे प्राचीन नगर कौन सा है? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो है जो जिसे मोहनजोदारो भी बोलते हैं, वो भारत का सबसे प्राचीन नगर है। इसके बाद रामायण में 24,000 श्लोक हैं। जो श्लोकों की संख्या है रामायण में वो कितनी है? 24,000। हालांकि आपने महाभारत का पढ़ा होगा, लेकिन रामायण में जो श्लोकों की संख्या है वो कितनी है? 24,000। इसके बाद क्वेश्चन है, जो महाभारत का प्राचीन नाम है वो क्या है? जय संहिता। महाभारत का प्राचीन नाम क्या है? जय संहिता। इसके बाद है, मनुष्य ने तांबा धातु का प्रयोग सबसे पहले किया था। क्वेश्चन आ जाए, किस धातु का प्रयोग मनुष्य ने सबसे पहले किया था? तो मनुष्य ने तांबा धातु का प्रयोग सबसे पहले किया था। इसके बाद जो आग का आविष्कार हुआ था वो कब हुआ था? पुरापाषाण काल में। जो पुरापाषाण काल है उसमें आग का आविष्कार हुआ था। इसके बाद है, ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? 10 मंडल हैं। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? 10 मंडल। एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। सत्यमेव जयते भारत का आदर्श वाक्य है। क्वेश्चन आ सकता है कि भारत का आदर्श वाक्य क्या है? तो सत्यमेव जयते। जो सत्यमेव जयते है वो कहां से लिया गया है? मुंडक उपनिषद से। सत्यमेव जयते को मुंडक उपनिषद से लिया गया है। इसके बाद है, जो सामवेद है, सामवेद को भारतीय जो संगीत है, क्वेश्चन आ सकता है कि भारतीय संगीत का जनक क्या है या कौन सा वेद है? तो सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। इसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाइट ऑफ एशिया या एशिया की ज्योति के नाम से किसे जाना जाता है? तो महात्मा बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है, एशिया की ज्योति। इसके बाद है, जो अर्थशास्त्र है, अर्थशास्त्र की रचना किसने करी थी? कौटिल्य ने करी थी। हालांकि मैं बता देता हूं, कौटिल्य, विष्णुगुप्त, या इनके मतलब 3 नाम थे, कौटिल्य, चाणक्य और विष्णुगुप्त। ये तीनों एक ही हैं। कई बार ऐसा होता है कि अर्थशास्त्र की रचना चाणक्य ने करी। अब बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि चाणक्य, वहाँ तो मैंने कौटिल्य पढ़ा था, तो मैं आपको बता देता हूँ, चाणक्य, कौटिल्य और विष्णुगुप्त ये तीनों एक हैं और इन्होंने अर्थशास्त्र की रचना करी थी और चंद्रगुप्त मौर्य था, उनके ये प्रधानमंत्री थे। इसके बाद यूनानियों ने भारत को इंडिया कहा। क्वेश्चन आ सकता है कि भारत को इंडिया किसने कहा? तो यूनानियों ने भारत को इंडिया कहा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ये ध्यान रखें। भारत को जो इंडिया किसने कहा? यूनानियों ने कहा। इसके बाद मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ। जो मोहम्मद साहब हैं, पैगंबर, इस्लाम धर्म के संस्थापक, तो उनका जन्म कब हुआ? 570 ईस्वी में मक्का में हुआ। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ टॉपिक क्लियर हुआ होगा, और अगर टॉपिक अच्छा लगे तो अपने कमेंट्स जरूर दें। गुड बाय, टेक केयर एंड थैंक यू।